तो आज इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D में आ चुकी है चू चू ट्रेन। अब देखना है कि आखिरकार फ्रैंकलिन क्या करता है। क्या वो खुद चू चू ट्रेन बन के यहाँ पे जो इवल चू चू ट्रेन है उसे जय हरा पाता है। तो कैसे हो मित्रों? होपफुली तुम लोग बढ़िया ही हो गई यार। बढ़िया हो तो कमेंट करो, नहीं हो तो भी कमेंट कर सकते हो ताकि पता चले कि तुम लोग कैसे हो। और वीडियो को लाइक करो अगर बहुत बढ़िया हो, ज़िंदगी में सब कुछ सही चल रहा है तो लाइक कर सकते हो। कहेंगे तभी लोग लाइक करेंगे। ज़्यादा तक ज़िंदगी में सही कहाँ चल रहा था कुछ भी यार, मेरे भी नहीं चल रहा कुछ। चलो कोई बात नहीं, छोड़ो इसको। चलो स्टार्ट करते हैं भाई वीडियो को। तो अभी क्या कर सकते हैं, मतलब नीचे गिर रहे हैं और ये गिर चुके हैं। और ये भाई बड़ा गिरा हुआ बंदा है फ्रैंकलिन यहाँ तो। जोक्स पार्ट, चलो चलते हैं। ये भाई फ्रैंकलिन की बॉडी देखो यार, गेमिंग लाइफ में क्या है ये देखो भाई फ्रैंकलिन। चलनी तो क्या कमेंट्री करा जाए इसके ऊपर। अब ये आ गई घोस्ट राइडर की बाइक प्रो। चलो चलो ओए होए, मजा रही है भाई। बड़ा यार फ्रैंकलिन बड़ा बेकार बंदा है यार। एक तो घोस्ट राइडर की बाइक चला रहा है, ऊपर से गाड़ियाँ उड़ा रहा है। तुझे बिल्कुल शर्म नहीं क्या फ्रैंकलिन? चल कोई बात नहीं, क्या कर सकते। चलने दो गाड़ी चलने दो, चलने दो चलने दो चलने दो। ये तो गाड़ी चल पड़ी, ये तो गाड़ी चल पड़ी। चलो भाई ये हो गया, चलो आगे चलते हैं। No. No.
तो यहाँ पहुँच चुके हैं हम लोग और चलो भाई उतरते हैं, अब चलते हैं और चू चू ट्रेन बनते हैं। अगड़म बगड़म बू, और ये बन गए हम चू चू ट्रेन, एकदम कूदते फानते। टुबरुक टुबुक टुबरुक टुबुक, कहाँ है वो दूसरी ट्रेन? तो ये भाई साहब हम पहुँच चुके हैं दूसरी ट्रेन का, ये है सामने। अब हम इससे लड़ाई करने वाले हैं, लेकिन वो लड़ाई आपको मिलेगी अगली वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो ख़त्म हो रही है। चलिए ठीक है, बाय बाय।